माँ ने कहा, बेटा तेरी शादी तो मैं उस लड़की से करूँगी जो आधार कार्ड के फोटो में भी सुंदर लगे। बेटा आज तक कुंवारा है। बच्चे के गुम हो जाने पर जो बहुत रोती हैं और वो बच्चा फिर अपने आप घर आ जाए तो उसे तबीयत से धोती हैं। माँ की ममता समझ से परे होती है। कौन बनेगा करोड़पति में मुझसे 5 करोड़ का सवाल पूछा गया कि आपकी नज़र में दुनिया की सबसे खतरनाक महिला कौन है। कसम से मैंने 5 करोड़ को ठोकर मार दी पर नाम नहीं बताया क्योंकि शाम को घर भी जाना था। मास्टर अपना नंबर बताओ। छोरी, सॉरी आई हैव ए बॉयफ्रेंड। मास्टर, बुआ रोल नंबर बता। रोल नंबर। कल एक महिला सब्जी मंडी में लंबे लंबे 2 बैंगन तौलवा रही थी। सब्जी वाला बोला, भाभी जी एक और डाल दूं? पूरे 1 किलो हो जाएंगे। पुराने ज़माने में जब कोई अकेला बैठकर हंसता था तो लोग कहते थे कि इस पर कोई भूत प्रेत का साया है। आज कोई अकेले में बैठकर हंसता है तो कहते हैं मुझे भी शैंड कर दे। पत्नी पति से, सच कहो कितनों के साथ सोए हो? पति, सोया तो बस तुम्हारे साथ, सैकड़ों के साथ जागा पूरी रात।